अरे यार स्कूल के लेट हो रहा हूँ, मेरा टाई कहाँ चल दिया? ब्रो मैं टाई। टाइम मिल गया। स्कूल चला मैं, पानी भरा गया। अरे लकड़ी भूल गया, किसमें रख के ले जाऊं? ब्रो मैं लकड़ी। हाँ लकड़ी टूटना मत वरना पानी गिरेगा मेरा। अरे बाप रे, इतना हवा चल रहा है, कपड़ा उड़ जाएगा, किसमें दबाऊं मैं? ब्रो कपड़ा चिप, अब कभी नहीं उड़ेगा तेरा कपड़ा। अरे यार पेपर उड़ रहा है, कैसे दबाऊं? ब्रो मैं पत्थर। मैं यहाँ बैठा हूँ, अब सब्सक्राइब बटन के ऊपर बैठ जाओ।